होगा दोस्तों कि मैंने सीसीटीवी कैमरा अपने घर के सिक्योरिटी के लिए फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। इसकी डिलीवरी आज होगी। चलो चलते हैं, इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। इनवॉइस 2991 का पड़ा मेरे को। इसकी MRP थी 3000 समथिंग। ये रियलमी का सीसीटीवी कैमरा है। ये बॉक्स है। चलो अभी तो अनबॉक्सिंग करते हैं। पहला बॉक्स ख्याल से ये चार्जिंग होगा। यस, ये चार्जिंग केबल है। केबल लंबी है, 2 मीटर की केबल है, तो मेरे ख्याल से सफिशिएंट होना चाहिए। चार्जिंग केबल और इसमें एक स्टिकर्स दिया है, पता नहीं क्या पर्पज है, देखना पड़ेगा। हाँ, ये काफ़ी सारे स्टिकर्स दिए हैं, देख लीजिए। इस टाइप का स्टिकर है। इंस्ट्रक्शंस वगैरह हैं। ये अलेक्सा और गूगल असिस्टेंट, उससे भी कंट्रोल होता है। ये रियलमी का यूजर मैनुअल, इससे भी आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कैसे इंस्टॉल करना है। और ये अडाप्टर, और इसको माउंट करने के लिए ये स्क्रू एंड इसका प्लेट दिया है जिसपे ये कैमरा सेट होगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। ये रहा कैमरा रियलमी का, और इसमें पीछे से स्पीकर्स और ये डेटा कार्ड के लिए ये स्लॉट दिया है, माइक्रो SD कार्ड के लिए रिकॉर्डिंग के लिए। बाकी ये इसको